नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। होप आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने फैमिली के साथ मज़े में होंगे। सो फ्रेंड्स, आज जिस टॉपिक लेके जो वीडियो का इन्फॉर्मेशन मैं आज आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूँ वो है आपका ब्रॉक्सल जूनियर सिरप, जो कि ड्राई कॉफ के लिए छोटे बच्चों के लिए यूज़ होता है, जिसका सूखा खोखी है उनके लिए यूज़ होता है। और ये अभी जो पेंडेमिक पूरे वर्ल्ड में चल रहा है, इस सिचुएशन में भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। डेक्सोमेथार्फेन, फिनोलेफेनाइन एंड क्लोफेनामिन मैलेट वाला ये दवाई। तो दोस्तों, इसके बारे में आज मैं आप लोगों के साथ डिटेल्स में बात करने वाला हूँ। क्या चीज़ है, किस तरीके से यूज़ होता है, साइड इफेक्ट है या नहीं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले स्वागत है मेरा डी आर टी वी चैनल में। मैं हूँ आपके दोस्त सुदीप। तो दोस्तों, एस्ट्रोलैब लिमिटेड जो मार्केटिंग ये दवाई कर रहे हैं, तो इसका एम आर पी है 60 रुपीज़। इस तरीके से एक डब्बा में आता है, ठीक है। तो और इसमें जो दवाई रहता है वो रहता है आपका डेक्सोमेथार्फेन, फिनालेफेरिन एंड क्लोफेनामिन मैलेट। लेकिन दोस्तों, ये कितना कितना मात्रा में रहता है वो भी एक बार देख लेते हैं। तो डेक्सोमेथार्फेन हाइड्रोक्लोराइड है, इसमें 10 mg, फिनालेफेरिन हाइड्रोक्लोराइड है 5 mg, और इसका साथ क्लोफेनामिन मैलेट है 2 mg में। यानी कि ये सब कुछ आपका इंडियन पैथोलॉजी हिसाब से शेड्यूल एज ड्रग है, यानी कि विदाउट प्रेस्क्रिप्शन में आप इसे खरीद के अपने बच्चों को ना दें, ठीक है। हो सकता है आपको ये आपके बच्चे के लिए ये रिकमेंडेड है, अगर आप इसे ले रहे हैं तो हो सकता है इसके साथ आपको एंटीबायोटिक की भी ज़रूरी हो। तो इस कारण से आप इसे लेने से पहले डॉक्टर से आपको जो बच्चे है जिसके लिए आप लेना चाहते हो उसको डॉक्टर दिखाइए। उसके बाद ही डॉक्टर आपको बता देगा कि ये जो दवाई है किस तरीके से लेना पड़ेगा, कितना ml उनके लिए लेना पड़ेगा, आपके बच्चे के लिए सही कौन सा होगा। 2.5 ml सही होगा, या फिर 5 ml होगा, या फिर 7.5 ml होगा, ठीक है। ये बहुत कुछ डिपेंड होता है। तो इसलिए शेड्यूल एज ड्रग है, खुद से खरीद के ना खिलाइए। अगर आप खरीद भी चुके हो, डॉक्टर प्रेस्क्राइब कर चुका है, अगर आप खरीद चुके हो या खिला रहे हो, तो इसका जो डोजेज है वो डॉक्टर से एक बार ज़रूर पूछ लीजिए। हो सकता है इसके साथ आपको एंटीबायोटिक भी खिलाना ज़रूरी हो। एंटीबायोटिक जैसे बच्चों में होता है एजिथ्रोमाइसिन, रॉक्सीथ्रोमाइसिन, एमोक्सिसिलिन, इस तरीके का जो सस्पेंशन आता है वो भी हो सकता है ज़रूरी हो, ठीक है। तो डॉक्टर से ज़रूर सलाह कर लीजिएगा। छोटे बच्चा यानी कि 2 वर्ष के ऊपर और 7 वर्ष के नीचे जितना भी बच्चे हैं, इन सब के लिए अगर कोई सूखा खोखी हो रहा है तो उसके लिए बहुत ही बढ़िया एक दवाई है, ठीक है। और मार्केट में ब्रॉक्सल जूनियर सिरप, ये तो ब्रांड नेम है। इस तरीके का ब्रांड नेम बहुत सारा कंपनी आपको मिल जाएगा, बहुत बड़ा बड़ा कंपनी में मिल जाएगा। ये जेनेरिक दवाई है, यानी कि आप बार्गेनिंग कर सकते हो मेडिसिन शॉप में, ठीक है। तो इस तरीके का बहुत सारा दवाई आपको मिल जाएगा। सिप्ला, रैनबॉक्सी, सन फार्मा, इस तरीके का बहुत बहुत बड़ा बड़ा कंपनी है, इन सब का भी दवाई आपको मिल जाएगा। तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन जो मॉलिक्यूल होना चाहिए वो है डेक्सोमेथार्फेन, क्लोफेनामिन मैलेट एंड फिनालेफेरिन हाइड्रोक्लोराइड। इस तरीके का अगर कोई भी दवाई आपको मिल रहा है अगर बड़ा कंपनी का, तो आप इसे यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और रही बात साइड इफेक्ट का, तो दोस्तों ये लेने के बाद आपको बच्चे को हो सकता है पेट में जलन या फिर झाड़ा, मतलब पतला पैखाना होना या फिर सर दर्द होना। इस तरीके का अगर कुछ प्रॉब्लम आपके बेटे में या फिर दिखाई दे रहा है तो आप डॉक्टर से ज़रूर सलाह कीजिए। बेस्ट जो प्रोसीड्योर होता है उसे अप्लाई कीजिए। दूसरा अगर दवाई लेना पड़े तो वो भी आप बंदोबस्त कीजिए, ठीक है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग डी आर टी वी। नेक्स्ट वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी इस तरीके का कोई दूसरा कुछ वीडियो लेके इन्फॉर्मेशन आप लोग के साथ शेयर करते हुए। थैंक यू फॉर वॉचिंग, हैव ए नाइस डे।